तो दोस्तों बहुत भाई लोगों का कमेंट आ रहा है कि भाई फनी साउंड इफेक्ट को कैसे डाउनलोड करें और कहां से डाउनलोड करें। जबकि मैं इस टॉपिक पर ऑलरेडी वीडियो बना रखा हूं और लोग देखे भी है और उस वीडियो को बहुत लोगों को हेल्प भी मिला है। लेकिन मैंने सोचा चलो भाई फिर से इस टॉपिक पर एक वीडियो बना देता हूं नए अंदाज में और नए तरीके में। और इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक बोनस टिप्स भी दूंगा कि आपको फनी साउंड इफेक्ट को कहां कहां से जुगाड़ करना है और कैसे जुगाड़ करना है। जैसे कि होता है ना कि आप कोई रील्स देखते रहते हैं इंस्टाग्राम में, तो उस वीडियो में कुछ ऐसा फनी साउंड इफेक्ट लगा होता है जो आपको पसंद आ जाता है और आपको वही साउंड इफेक्ट को अपने वीडियो में यूज करना है। तो आप उस साउंड इफेक्ट को कैसे डाउनलोड करेंगे? तो आपको सिंपली जो भी वीडियो देख रहे हैं, रील्स वीडियो देख रहे हैं, उस पर जो साउंड इफेक्ट यूज किया है तो उस वीडियो को डाउनलोड कर लीजिए और उस वीडियो को वीडियो टू ऑडियो में कन्वर्ट कर लीजिए। ठीक है, कन्वर्ट कर लेने के बाद दोस्तों आपको जहां तक वो साउंड इफेक्ट चाहिए आप उसे कट करके सेपरेट निकाल सकते हो और आप अपने वीडियो में यूज कर सकते हो। लेकिन ये चीज आप लोगों को मैं आपको वीडियो के एंड में करके दिखाऊंगा कि किसी भी वीडियो से ऑडियो को कैसे कन्वर्ट करते हैं और साउंड इफेक्ट को कट करके कैसे निकालते हैं। ठीक है, वो वीडियो के एंड में बताऊंगा। तो अभी मैं फिलहाल में एक वेबसाइट के थ्रू मैं आप लोगों को साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना सिखाऊंगा, वो भी अनलिमिटेड, वो भी नो कॉपीराइट रहेगा। आप वीडियो में यूज कर सकते हैं इजीली, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। ठीक है, तो यहाँ पे सिंपली यहाँ पे मैं अपना क्या करूँगा, स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर देता हूँ ताकि मैं आप लोगों को अच्छे से स्टेप बाय स्टेप दिखा सकूँ, समझा सकूँ। ठीक है, तो यहाँ पे मेरा देखिए स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन हो चुका है। ऑन हो जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे मैं आप लोगों को सही रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपको हमारे चैनल से हमेशा के लिए जुड़े रहना है, हमसे कुछ सीखना है, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लेना ताकि मेरी हर एक आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो यहाँ पे देखिए मेरा स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन हो चुका है। अब यहाँ पे सिंपली आपको गूगल ओपन कर लेना है और यहाँ पे सर्च करना है माई इंस्टेंट। यहाँ पे लिखकर सर्च कर लेना है माई इंस्टेंट। तो यहाँ पे पहला वाला वेबसाइट आ जाएगा माई इंस्टेंट्स, तो इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर लेने के बाद दोस्तों यहाँ पे अनलिमिटेड यहाँ पे साउंड इफेक्ट आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे कि मैं आप लोगों को सुनाकर दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे शॉकिंग वाला साउंड इफेक्ट आ रहा है और यहाँ पे बहुत सारा साउंड इफेक्ट आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे बहुत सारा आपको यहाँ पे साउंड इफेक्ट देखने को मिल रहा है। डाउनलोड कैसे करना है वो भी मैं बता दूंगा, लेकिन यहाँ पे कुछ कैटेगरी दिया है, आप कैटेगरी बाय कैटेगरी को सिलेक्ट करके भी आप डाउनलोड कर सकते हो। ऊपर आपको देखिए यहाँ पे लेफ्ट कॉर्नर में यहाँ पे 3 लाइन का निशान देखने को मिलेगा। 3 लाइन पे क्लिक करना है और यहाँ पे कैटेगरीज दिख जाएगा। कैटेगरीज पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे गेम्स आ जाता है, मीम्स आ जाता है, मूवीज आ जाता है, म्यूजिक आ जाता है। तो चलिए एक बार म्यूजिक पे क्लिक करके वहाँ पे एक दो सुनाकर आपको दिखा देता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए बहुत सारा साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाता है। ठीक है, तो आपको यहाँ पे कैटेगरी बाय कैटेगरी भी आपको सेलेक्ट करके देख लेना है। ठीक है, तो बहुत लंबा हो गया है। यहाँ पे कैटेगरी बाय कैटेगरी भी आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि प्रैंक पे जाते हैं तो प्रैंक में भी बहुत सारा यहाँ पे साउंड इफेक्ट मिल जाता है। तो यहाँ पे बहुत सारा साउंड इफेक्ट मिल जाता है। तो आप यहाँ पे कैटेगरी बाय कैटेगरी देखकर अच्छे से चूज करके, अगर आप यहाँ पे 1-2 घंटा टाइम दे दिए ना फनी साउंड इफेक्ट ढूंढने में, तो आप आराम से यहाँ से फनी साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हो। इत्मीनान से, शांति से एक जगह अकेले पे बैठ जाना और आपको अच्छे से एक एक कैटेगरी में जाकर प्ले करके डाउनलोड कर लेना। जो भी पसंद आता है आप डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए मुझे कोई भी यहाँ पे ले लेते हैं। जैसे कि मुझे ये वाला साउंड इफेक्ट है जो अभी मैंने देखा था, जैसे ये वाला साउंड इफेक्ट है। यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे टाइटल लिखा है। ठीक है, इस टाइटल पे क्लिक कर लेना है यहाँ पे। ठीक है, यहाँ पे क्लिक कर लेंगे। क्लिक कर लेने के बाद दोस्तों कुछ इस तरीके के इंटरफेस आएगा आपके सामने। तो यहाँ पे देखिए डाउनलोड MP3 का ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ पे डाउनलोड MP3 पे क्लिक कर देना है। डाउनलोड MP3 पे जैसे क्लिक करेंगे तो ये जो होगा ऑडियो आपका गैलरी में डाउनलोड हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अब मान लीजिए कि आप कहीं इंस्टाग्राम पर या फिर फेसबुक पर कोई वीडियो देखा और उस वीडियो में कोई फनी साउंड इफेक्ट ऐसा यूज कर रखा है जो आपको पसंद है, उसे कैसे कट करके निकालेंगे? तो चलिए मैं यहाँ पे एक एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी आपको। MP3 कटर मैं यहाँ पे स्क्रीन में दिखा देता हूँ। ठीक है, तो आप इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कर लेना है। ठीक है, जो कि मेरे पास है। तो मैं इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूं। तो देखिए मैंने इस एप्लीकेशन को यहां से ओपन कर लिया है। ठीक है, ओपन कर लेने के बाद दोस्तों यहां पे कुछ इस तरीके की इंटरफेस आएगा आपके सामने। तो यहाँ पे वीडियो टू ऑडियो पे क्लिक कर लेना है और आपने जो भी वीडियो का साउंड इफेक्ट निकालना चाहते हैं ऑडियो में कन्वर्ट करके आप उस वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मेरे पास एक फनी साउंड इफेक्ट वाला वीडियो है,
तो मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। ठीक है, इसे सेलेक्ट कर लेने के बाद दोस्तों यहाँ पे 10 सेकेंड का ऐड आ जाता है। ठीक है, तो ऐड को आपको देख लेना है, वॉच कर लेना है। ठीक है, तब तक वीडियो को लाइक कर दिया और वीडियो चैनल पे पहली बार हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए इस ऐड को स्किप कर लेता हूँ और फिर से 5 सेकंड का ऐड आ गया है। ठीक है, इसे भी आपको स्किप कर देना है। तो चलिए मैं इसे भी स्किप कर देता हूँ। तो इस वीडियो को यहाँ पे ऐड कर चुका हूँ और इस वीडियो के अंदर बहुत सारा साउंड इफेक्ट है। ठीक है, यहाँ पे देखिए, प्ले करके दिखा रहा हूँ, मतलब 6-7 ऐसा साउंड इफेक्ट है जो यहाँ पे एक ही वीडियो में। तो यहाँ पे देखिए, अब मान लीजिए कि मुझे यहाँ पे कुछ ऐसा फनी साउंड इफेक्ट है जो मुझे कट करके निकालना है। तो क्या करना है, सिंपल यहाँ पे कट पे क्लिक करना है, यहाँ पे कैची वाला आइकन दिया है, ट्रिम कर देना है। यहाँ पे देखिए आपको जहाँ से जहाँ भी साउंड इफेक्ट चाहिए, जैसे कि मुझे यही ये वाला यहाँ से यहाँ तक मुझे साउंड इफेक्ट चाहिए। तो देखिए प्ले करके, तो यहाँ से यहाँ तक हो गया। तो अभी मैं यहाँ पे देखिए कट कर लिया है राइट वाला आइकन पे क्लिक करके। तो देखिए ये वाला साउंड इफेक्ट आ गया। तो अब आपको यहाँ पे क्या करना है, सिंपल यहाँ पे कन्वर्ट पे क्लिक कर देना है। कन्वर्ट पे क्लिक कर लेने के बाद दोस्तों ये जो होगा वो आपके गैलरी में सेव हो जाएगा, ये साउंड इफेक्ट। तो इस तरीके से आप अपने वीडियो के लिए, अपने कॉमेडी वीडियो के लिए फनी साउंड इफेक्ट का जुगाड़ कर सकते हो। आप चाहोगे कि मैंने जो वेबसाइट बताया वहाँ पे भी मनपसंद मिल जाए तो मिल सकता है, लेकिन वहाँ पे टाइम देना पड़ेगा। लेकिन आप कहीं वीडियो में, रील्स में देख लेते तो आप उस रील्स को डाउनलोड करके वहाँ से फनी साउंड इफेक्ट करके कट करके निकाल लेना है और आपको अपने वीडियो में यूज़ कर लेना है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो आई होप कि आज का ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पे पहली बार हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस जरूर कर लेना, क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरीके के कंटेंट हमेशा लाते रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों, फिर मिलेंगे किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।